मोनोग्राम डॉज का ओरिजिनल। ये दोनों ब्रेक लाइट्स, ये बम्पर, ये पेट्रोल, ये इंडिकेटर थे छोटे, और ये ब्रेक लाइट। 40-50 की गाड़ी में मोस्टली क्रोम आइटम बहुत ज़्यादा होते थे। क्रोम पट्टी, क्रोम बम्पर, क्रोम हैंडल नॉब, ब्रेक लाइट, क्रोम कवर, क्रोमिंग है, ये अपना लोगो। देयर आर लॉट ऑफ थिंग्स।